ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਇਕ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ। क्या हुआ भाई? 1 hour later. अरे भाई क्या हुआ? 3 weeks later. अरे कोई जूता लाओ। और लड़के को मिर्गी का दौरा पड़ रहा है। Eternity later. क्या क्या हुआ? अरे अरे अच्छा बस ठीक करो मतलब वाह भाई आज तो याद करने वाले ने हद ही कर दी है। ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਇਕ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ। ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ